हाय फ्रेंड्स, मेरा नाम मुकुल और मैं आपका अपने चैनल में स्वागत करता हूं जिसका नाम है हेलो ब्रदर्स। फ्रेंड्स, मैं आज आपके लिए एक बहुत ही सस्ता कैमरा लेकर आया हूं, एक्शन कैमरा, जो मैंने गफ्फार मार्केट से परचेज़ किया है सिर्फ और सिर्फ 500 रुपये में। तो आज हम उसकी अनबॉक्सिंग करेंगे और देखेंगे उसके अंदर क्या क्या एक्सेसरीज़ हमें मिली हैं। तो आइए चलिए देखते हैं। तो गाइज़, ये रहा हमारा एक्शन कैमरा और ये स्पोर्ट्स कैम, रिवर राफ्टिंग कैमरा भी इसे कहते हैं, और ये वाटरप्रूफ केस के साथ आता है गाइज़। आप यहाँ पे देख सकते हैं काफ़ी सारे इसमें हैं। ये देखिए गाइस, 2 इंच की LCD, मल्टी लैंग्वेजेस, वाटरप्रूफ है एज यू सी ओवर हियर, वाटरप्रूफ। तो ये देखते हैं इसको खोल के एक बार। देखिए गाइस, काफ़ी सारे इसके साथ स्टैंड्स मिलते हैं हमें। ये हेलमेट का स्टैंड है। गाइस, आप इसके अंदर ये अटैच भी कर सकते हैं हेलमेट के साथ, और ये आप इसको निकाल भी सकते हैं। ये स्टिकर है, इसको निकाल के आप चिपका सकते हैं हेलमेट पे। और ये है गाइस बाइक पे, बाइसिकल पे या स्कूटर पे, कहीं पे भी लगाने के लिए ये लग जाता है। मैं आपको दिखाता हूँ इसको खोल के। ये देखिए गाइस, यहाँ पे आपका स्टैंड आ जाएगा। यहाँ पे आप इसको कहीं के साथ भी फिट कर सकते हैं, बाइक पे लगा सकते हैं, बाइसिकल पे लगा सकते हैं। बहुत सारे हैं गाइस इसके साथ। देखिए कितने सारे इसके साथ मिलते हैं। और ये इसका चार्जर लीड, चार्जिंग करने के लिए। तो आप देखते हैं गाइस, ये क्या है। ये पूरी गाइडेंस आपको इसमें दे रखी है कि कौन सी किस चीज़ के लिए इस्तेमाल होगी। जैसे कि मैंने आपको बताया था, बाइक के लिए, हेलमेट में लगाने के लिए। और ये हमारा हो गया हैंडल पर लगाने के लिए। तो आइए हम देखते हैं, इसको खोलते हैं कैमरे। ये है कैमरा जो केस के साथ आता है, वाटरप्रूफ। तो खोलने के कैसे हैं भाई, अब ये जो बटन है इसे आगे की तरफ प्रेस कीजिए और पीछे से उठाइए। ये आपका केस खुल गया। ये है गाइस कैमरा। इसकी क्वालिटी क्या है वो देख लेते हैं। ये रिकॉर्डिंग है, ये वीडियोस के लिए है, ये कैमरे के लिए है गाइस। काफ़ी अच्छा है गाइस। ये इसकी बैटरी के लिए है, हम इसको खोल सकते हैं। ये इसकी बैटरी।
बाद इसको बाइक पे लगा के और कैमरे को अटैच करके उसकी रिकॉर्डिंग बना के भी दिखाऊंगा। हेलो फ्रेंड्स, जैसे कि मैंने आपको अनबॉक्सिंग करके दिखाया उसमें क्या क्या एसेसरीज़ हैं, और अब मैं ये जो पोल माउंट है इसे अपने बाइक के हैंडल में अटैच करूँगा और मैं आपको दिखाऊँगा कि उसकी कैमरे की क्वालिटी बाहर कैसी होती है। तो चलिए इसको अटैच करते हैं बाइक के साथ और देखते हैं उसकी क्वालिटी कैसी है। सो फ्रेंड्स, आपको मेरी वीडियो कैसी लगी मुझे एक कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। मेरे चैनल को लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा। फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ। जब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।